Good morning, students. Today I am going to explain you about Charles Babbage engine. Children, in our previous classes, I have already explained you about abacus, Napier's bones, Pascaline machine, and Leibniz mechanical calculator. Now, today I am going to explain you about Charles Babbage engine. So, the real beginning of computers as we know them today, however, lay with an English mathematics professor चार्ल्स बेबेज. चिल्ड्रन, जो नए कंप्यूटर की शुरुआत है, जैसा कि आज हम कंप्यूटर्स को जानते हैं, वो इंग्लिश के जो मैथमेटिक्स थे प्रोफेसर चार्ल्स बेबेज उनके द्वारा की गई. मीन्स आज के जो कंप्यूटर्स हैं, मॉडर्न कंप्यूटर्स, उन्हें हम आज जानते हैं, उनकी शुरुआत किसके द्वारा की गई? चार्ल्स बेबेज के द्वारा. बेबेज इज़ नोन एज द फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर्स. चार्ल्स बेबेज है, उन्हें मॉडर्न कंप्यूटर का क्या कहा जाता है? फादर कहा जाता है. क्यों? बिकॉज ही वॉज द फर्स्ट पर्सन टू डिज़ाइन अ जनरल पर्पस कंप्यूटिंग मशीन. क्योंकि वही पहले पर्सन थे जिन्होंने जनरल पर्पस कंप्यूटिंग मशीन को क्या किया था? डिज़ाइन किया था. तो इसीलिए मॉडर्न कंप्यूटर्स के फादर किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को. इन 1822 बेबेज बिगेन टू डिज़ाइन इन बिल्ड अ स्मॉल वर्किंग मॉडल of an automatic mechanical calculating machine which he called the difference engine. Means in 1822 में चार्ल्स बेबेज ने एक ऑटोमेटिक मैकेनिकल कैलकुलेटिंग मशीन का एक स्मॉल वर्किंग मॉडल, उसकी डिज़ाइन को बनाना क्या किया उन्होंने? शुरू किया. और उसका नाम उन्होंने दिया डिफरेंस इंजन. व्हेन इन 1822 में उन्होंने एक ऑटोमेटिक मैकेनिकल कैलकुलेटिंग मशीन का स्मॉल वर्किंग मॉडल, उसकी डिज़ाइन को उन्होंने बनाना क्या किया? शुरू किया. इट कुड कैलकुलेट 30 प्राइम नंबर्स इन 2.5 मिनट्स, जो कि 30 प्राइम नंबर्स को हाफ मिनट में या 2 मिनट में कैलकुलेट कर सका. आफ्टर वर्किंग ऑन द डिफरेंस इंजन फॉर 10 ईयर्स डिफरेंस इंजन में काम करने के बाद 10 ईयर्स उन्होंने डिफरेंस इंजन में काम किया. और सडनली बेबेज को फर्स्ट जनरल पर्पस कंप्यूटर के लिए क्या किया गया? उसके ऊपर काम करने के लिए इंस्पायर किया गया. उन्होंने 10 ईयर्स तो डिफरेंस इंजन पर काम किया, पर 10 ईयर्स के बाद बेबेज को सडनली इंस्पायर किया गया. किसके लिए? फर्स्ट जनरल पर्पस कंप्यूटर के ऊपर काम करने के लिए. देन ही कॉल्ड इट द एनालिटिकल इंजन. फिर उसे क्या कहा गया? एनालिटिकल इंजन कहा गया. पहले उसे डिफरेंस इंजन कहा गया था. ही कॉल्ड इट द एनालिटिकल इंजन. फिर उसे क्या कहा गया? एनालिटिकल इंजन कहा गया. बेबेज एनालिटिकल इंजन वॉज कंट्रोल्ड बाय अ प्रोग्राम. जो बेबेज का एनालिटिकल इंजन था वो किसके द्वारा कंट्रोल किया गया? एक प्रोग्राम के द्वारा, जिसमें यूजिंग पंच कार्ड्स, जिसमें किसका यूज़ किया गया? पंच कार्ड का. इट इवन हैड अ मेमोरी, और उसके अंदर क्या लगी हुई थी? मेमोरी. मीन्स जो चार्ल्स बेबेज का एनालिटिकल इंजन था वो एक प्रोग्राम के द्वारा कंट्रोल किया गया और उसमें पंच कार्ड और मेमोरी का यूज़ किया जाता था. द मशीन वॉज टू ऑपरेट ऑटोमेटिकली. जो मशीन थी वो ऑटोमेटिकली ऑपरेट होती थी बाय स्टीम पावर. ऑटोमेटिकली ऑपरेट किसके द्वारा होती थी? स्टीम पावर के द्वारा. जैसे हम कंप्यूटर किसके द्वारा ऑपरेट करते हैं अभी? इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा, by using electricity, but that time it was operated by steam power and would require only one attendant. और उसके लिए एक अटेंडेंट भी रिक्वायर किया जाता था. अटेंडेंट मीन्स एक
परिचारक या हम कह सकते हैं एक सहायक, जिसकी उपस्थिति में इस एनालिटिकल इंजन को क्या किया जाता था, ऑपरेट किया जाता था। सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस वाज अबेकस. With the help of abacus, we can add, subtract, multiply and divide the numbers using beats. बीट्स का यूज़ करके हम क्या कर सकते थे, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न कर सकते थे। पर ये एक स्लो मशीन थी और ऑटोमेटिक भी नहीं थी। इसके बाद नेपियर्स बोन का इन्वेंशन हुआ। नेपियर बोन में नंबर्स मार्क थे, उसके थ्रू हम क्या कर सके, मल्टीप्लिकेशन कर सके, पर इसमें डिवीज़न, एडिशन और सब्ट्रैक्शन नहीं हो सका। तो उसके बाद किसका इन्वेंशन हुआ, पास्कल्स मशीन का। पास्कल्स मशीन के थ्रू हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन ही कर सके। इसमें व्हील्स का यूज़ होता था, व्हील्स के ऊपर नंबर लिखे हुए रहते थे और इसके थ्रू हम क्या कर सकते थे, एडिशन और सब्ट्रैक्शन कर सकते थे। अभी भी इसमें मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न नहीं होता था। फिर उसके बाद किसका इन्वेंशन हुआ, इसमें क्या किया गया, इसमें पास्कल्स मशीन में इम्प्रूवमेंट किया गया। उसके बाद लिबनिज मैकेनिकल कैलकुलेटर का इन्वेंशन हुआ। उसमें डायल्स और गियर्स के थ्रू मल्टीप्लिकेशन हो सका, मीन्स एडिशन, मल्टीप्लिकेशन और सब्ट्रैक्शन हो सका। आफ्टर दैट चार्ल्स बेबेज इंजन का इन्वेंशन हुआ। नाउ द Charles Babbage is known as the father of modern computer.